ये देखो खोल लिया हूँ। ये ढीला है, ठीक है। ये वाला ये देख ढक है, ये नीचे वाला भी ढक है, ठीक है। ये देखो आवाज़ आ रहा होगा। ये दोनों मिला दूंगा, ठीक है। ये दोनों टाइट होगा। आपको रेंज क्या है लेना है, एक 8-9 का पना है, ये टैफिट रेंज है। ये दोनों चीज़ से आप ये टैफिट मिला के आवाज़ बंद कर सकते हो, ठीक है। होता क्या है, अब कई बार मिस्त्री के पास जाता है भाई, कमाने के चक्कर में क्या होता है, ये टैफिट आवाज़ करता है, ठीक है, टाइमिंग चेन बदल देता है, ठीक है। ये सब चीज़ से आपको बचना है, आपको ध्यान करना है, ठीक है। कस्टमर भाई के लिए वीडियो ये देख रहे हो, टैफिट ढक है इसका, ठीक है। ये टैफिट मिला दूंगा, बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा आवाज़, बिल्कुल मस्त हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आता है आवाज़, ठीक है। ये देख रहे हो, ये नीचे का भी आवाज़ कर रहा है, ये ऊपर वाला भी आवाज़ ढक है, ये लूज हो जाता है, उसकी वजह से आवाज़ आने लग जाता है, ठीक है। आपको घबराना नहीं है। मिस्त्री के पास आपको गाड़ी ले जाना है, ले जाने के बाद मिस्त्री को आप चेक कराइए। मिस्त्री अपने आप खुद मतलब जो है बता देगा, जो बढ़िया मिस्त्री होगा भाई वो खुद बता देगा जी ये दिक्कत है, ये चीज़ मिलाना पड़ेगा, वो मिला देगा। 40-50 टका लेता है, ठीक करके दे देगा, ओके करके, बिल्कुल मस्त करके।